Received this beautiful jewelry pieces from Seep collection. सबसे पहले हमारे पास है ये ब्रेसलेट जो कि बहुत खूबसूरत है. Then we have this earring और रिंग. फिर ये हमारे पास हैं earrings, बहुत ही खूबसूरत है. ये hoops हैं और ये नेकलेस है. अच्छा, और ये दराज पे भी अवेलेबल है. इनकी शॉप जो है दराज पे अवेलेबल है. ये इंस्टाग्राम हैंडल है और बाकी व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह. ठीक है, सो यू कैन